हेलो दोस्तों, आपका फिर से एक बार स्वागत है नए वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके ईयरफोन में एक ईयरफोन में साउंड आ रहा हो और दूसरे ईयरफोन में साउंड नहीं आ रहा है तो उस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, उससे पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही साथ बेल आइकन पर ऑल पर सेलेक्ट कीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे यूज़फुल वीडियोज़ इस चैनल पर हर रोज़ मिलते रहेंगे। और साथ ही साथ आप अपने लिए ईयरफोन या फिर कोई दूसरा प्रोडक्ट मंगाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको विज़िट शॉप का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा जो मेरे चैनल में है, तो उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको माय फेवरेट प्रोडक्ट ऑप्शन होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको बेस्ट ऑफर्स मिलेंगे जो आपको फ्लिपकार्ट और मिंत्रा जैसे ट्रस्टेड ऐप से आपको शॉपिंग करने का ऑफ़र मिलेगा। तो आप इस पर क्लिक करके डायरेक्टली शॉपिंग कर सकते हो। आपको यहाँ पर बेस्ट से बेस्ट ऑफ़र मिलेंगे। तो चलिए हम अपने वीडियो के तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, अगर आपके ईयरफोन में एक में साउंड आ रहा है और दूसरे में साउंड नहीं आ रहा हो तो इसके लिए आपको सेटिंग्स एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। और नेक्स्ट आपको यहाँ पर ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको नीचे ऑडियो एडजस्टमेंट ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। हाँ तो दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन में ये सेटिंग में कुछ प्रॉब्लम होगा। यहाँ पर आपको ऑडियो का एडजस्टमेंट ऑप्शन होगा, तो आपके मोबाइल फ़ोन में ये ऑप्शन लेफ़्ट या फिर राइट में होगा, तो आपको इसको मिडिल में लाना है और आपके ईयरफोन में दोनों में साउंड आपको सुनाई देगा। तो ये सेटिंग करने के बाद आप अपने दोनों ईयरफोन में साउंड आने लगेगा। तो इस तरह आप अपने मोबाइल फ़ोन में ये सेटिंग करके इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि ये वीडियो यूज़फुल है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर ऑल पर सेलेक्ट कीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे यूज़फुल वीडियोज़ इस चैनल पर हर रोज़ मिलते रहेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग इट।